ज़ैनब चल रही थी। स्ट्रीट लाइट से लंबे साए बन रहे थे। उसका साया पतला और कमजोर उसके आगे बढ़ा हुआ था। हर कदम उसके पैर में दर्द की एक लहर दौड़ा देता था, एक धड़कता हुआ दर्द, लगातार और तेज। लेकिन ये उसके दिल के दर्द के सामने कुछ भी नहीं था। वो दर्द एक भारी पत्थर की तरह था, जो उसे नीचे, निराशा में और गहराई में खींच रहा था। रात की हवा घनी और शांत थी। शहर, जो आमतौर पर शोर से भरा रहता था, अजीब तरह से शांत लग रहा था, मानो दुनिया अपनी सांस रोक रही हो। या शायद ये सिर्फ उसकी दुनिया थी, जो उसके हर कदम के साथ सिकुड़ रही थी, जब तक कि उसके अपने कदमों की आवाज के अलावा कुछ नहीं बचा। हर कदम उसके गम की धुन पर एक ताल। उसे वो समय याद आया जब उसका दिल हल्का था, जब हंसी आसानी से आती थी, जैसे किसी जाने पहचाने गाने की धुन। उस समय दर्द एक क्षणिक चीज थी। घुटने पर खरोंच, कठोर शब्द जल्दी भुला दिए जाते थे। अब ये उससे दूसरी त्वचा की तरह चिपका हुआ था। उसने अपने पिता के बारे में सोचा। उनकी कोमल आंखें सालों की मुस्कुराहट से किनारों पर झुर्रियां पड़ गई थीं। जिस तरह से वो उसे अपना छोटा फूल कहते थे। याद एक नए दर्द की लहर ले आई, तेज और चुभने वाली। उसने महसूस किया कि उनकी कमी ने सबसे गहरा घाव बनाया था। पहले उनका घर हंसी से भरा रहता था। दीवारें परिवार की बातचीत, उसकी माँ के खाने की सुकून देने वाली खुशबू से गूंजती थीं। जिंदगी साधारण थी, लेकिन अच्छी थी। उनके पास एक दूसरे थे और इतना काफी था। ज़ैनब अपने पिता का गौरव थी। उन्होंने उसे पढ़ना सिखाया था, उसके दिमाग को दूर देशों की कहानियों से भर दिया था। उन्होंने उसे संभावनाओं से भरे जीवन का वादा किया था। लेकिन वादे, उसने सीखा, नाजुक चीजें होती हैं, आसानी से टूट जाते हैं, जैसे एक तितली के नाजुक पंख भारी बूट के नीचे कुचल दिए जाते हैं। उनकी मृत्यु अचानक, अप्रत्याशित थी। रात में एक चोर उनकी खुशी चुरा ले गया। पीछे केवल दुह का एक खालीपन और कर्ज का पहाड़ छोड़ गया। उनके घर में हंसी उनके साथ ही मर गई। उसकी जगह निराशा के भारी सन्नाटे ने ले ली। उसकी माँ, जो कभी जीवन से भरपूर थी, अपनी पूर्व छाया बन गई। जिम्मेदारी का बोझ उसके कमजोर कंधों पर भारी पड़ रहा था। कभी पैसे कम पड़ते थे, कभी खाना। ज़ैनब ने अपनी माँ को धीरे धीरे मुरझाते हुए देखा, चिंता और दुख में डूबी हुई। फिर आया प्रस्ताव। एक अमीर आदमी, बहुत बड़ा, क्रूरता की प्रतिष्ठा वाला। उसकी माँ ने उनका भविष्य सुरक्षित करने के लिए बेताब, बिना किसी हिचकिचाहट के स्वीकार कर लिया। ज़ैनब के विरोध को चुप्पी से मिला, उसके आंसुओं को नजरअंदाज कर दिया गया। ऐसा लग रहा था कि उसका भाग्य पहले ही तय हो चुका था। शादी एक धुंधली सी याद थी, अनजान चेहरों का समुद्र। उनकी बधाई उसके कानों में खोखली लग रही थी। वह एक सोने के पिंजरे में फंसे पंछी की तरह महसूस कर रही थी। उसकी आत्मा धीरे धीरे उसकी परिस्थितियों के बोझ तले दब रही थी। भाग 6, दुख का पिंजरा। उसका नया घर ठंडा और बेजान था। उसका पति, जैसा कि पता चला, अफवाह से भी ज्यादा क्रूर था। उसने उसके साथ तिरस्कार का व्यवहार किया। उसके शब्द जहर की तरह थे, उसके पहले से ही घायल दिल को झड़ दे रहे थे। हर दिन जीवित रहने के लिए संघर्ष था। उसने चुपचाप उसके अत्याचार को सहा। उसकी आत्मा धीरे धीरे टूट रही थी। जो हंसी कभी इतनी आसानी से आती थी, अब एक दूर की याद थी। वह एक भूत थी, अपने ही जीवन के हॉल में भटक रही थी, अदृश्य और अनसुनी। भाग 7, एक बेबस फैसला। एक रात जब वह सो रहा था, उसने एक फैसला किया, वह चली जाएगी। उसने कुछ सामान इकट्ठा किया, यादों का एक छोटा सा संग्रह, और अंधेरे में निकल गई। रात उसकी इकलौती साथी थी, तारे उसके इकलौते मार्गदर्शक। उसने पीछे मुड़कर नहीं देखा, उसने हिम्मत नहीं की। उसका इंतजार कर रही चीज का डर, उस आतंक के सामने कुछ भी नहीं था जिसे वह पीछे छोड़ आई थी। वह आजाद थी,
लेकिन उसकी आजादी एक कीमत पर मिली थी। अकेलेपन की कीमत, अनिश्चितता की, अंधेरे में डूबे भविष्य की। भाग 8, आजादी की कीमत। अब वह अकेली चल रही थी। शहर की रोशनी उसके आंसुओं से धुंधली हो गई। वह एक पिंजरे से बचकर दूसरे में फंस गई थी। इस बार सलाखें अदृश्य थीं, डर और अकेलेपन से बनी थीं। वह एक भूत थी, दुनिया में भटक रही थी, अनदेखी, अनसुनी। उसका दर्द, उसकी कहानी शहर के शोर में खो गई। वह एक साया थी, जो हो सकता था उसकी एक फुसफुसाहट। भाग 9, दुनिया में खोई हुई। ज़ैनब एक पार्क पहुंची। खाली झूले हवा में धीरे से झूल रहे थे। वह एक बेंच पर बैठ गई। ठंडी धातु उसकी त्वचा में चुभ रही थी। वह अपने बचपन की हंसी और गर्माहट से दूर एक दुनिया में थी। उसके ऊपर तारे टिमटिमा रहे थे, उसके दर्द के प्रति उदासीन। वह खो गई थी, दुख के समुद्र में बह रही थी। और जैसे जैसे रात गहरी होती गई, रोशनी के आखिरी निशान निगलती गई, उसने अपनी आंखें बंद कर लीं और अंधेरे को खुद को निगलने दिया।